ଭାରତର କୋଣ ଅନୁକୋଣରେ ରହିଛି ସିଡିଏସ୍ ବିପିନ ରାୱତଙ୍କ ଛାପ। ଉତ୍ତରାଖଣ୍ଡରେ ତାଙ୍କ ପୈତୃକ ଗାଁ ସେଣ ହେଉ କିମ୍ବା ତାଙ୍କ ଜନ୍ମସ୍ଥାନ ଡେରାଡୁନ ଅଥବା ତାଙ୍କ ପିତା କିଣିଥିବା ନୋଇଡା ଘର ହେଉ, ସବୁଠି ରହିଛି ସିଡିଏସ୍ ରାୱତଙ୍କ ସ୍ମୃତି। ସବୁଠି ଲୋକେ ତାଙ୍କୁ ମନେ ପକାଉଛନ୍ତି। ଏହାରି ମଧ୍ୟରେ ଆମେ ପ୍ରଥମେ ପହଞ୍ଚିଥିଲୁ ଉତ୍ତରପ୍ରଦେଶ ନୋଇଡା ସେକ୍ଟର 37 ରେ ଥିବା 1334 ନମ୍ବର ଘରେ। ଏହି ଘରକୁ ତାଙ୍କ ବାପା ଜେନେରାଲ ଲକ୍ଷ୍ମଣ ସିଂ ରାୱତ କିଣିଥିଲେ। ଗୋଟିଏ ସମୟରେ ଏହି ଘରେ ବିପିନଙ୍କ ପୁରା ପରିବାର ରହୁଥିଲେ। ତାଙ୍କ ଦୁଇ ଝିଅ ମଧ୍ୟ କିଛି ବର୍ଷ ନୋଇଡାରେ ପାଠ ପଢ଼ିଥିଲେ। ବର୍ତ୍ତମାନ କର୍ଣ୍ଣେଲ ଡକ୍ଟର ଜେପି ସିଂ ଏବଂ ପତ୍ନୀ ସରୋଜ ସିଂ ଏଠାରେ ରହୁଛନ୍ତି। ଜେନେରାଲ ରାୱତଙ୍କ ମାମୁଁ କର୍ଣ୍ଣେଲ ଏସ୍ ପାରମାରଙ୍କ ସହିତ ଭଲ ଭାବେ ଜଣାଶୁଣା। ବିପିନ ରାୱତ ସ୍ଥଳସେନା ମୁଖ୍ୟ ହୋଇ ନୂଆଦିଲ୍ଲୀ ରାଜାଜୀ ମାର୍ଗରେ ରହିବାକୁ ଗଲାପରେ ସେମାନେ କର୍ଣ୍ଣେଲ ପାରମାରଙ୍କ ମାଧ୍ୟମରେ 2017ରେ ଏଠାରେ ରହିବାକୁ ଆସିଥିଲେ। ସିଡିଏସ୍ ବିପିନ ରାୱତଙ୍କ ଦେହାନ୍ତ ପରେ ସାରା ଦେଶରେ ଶୋକର ମାହୋଲ। ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆସି ପହଞ୍ଚିଛୁ ଉତ୍ତରପ୍ରଦେଶ ନୋଇଡା ସେକ୍ଟର 37 ମକାନ ନମ୍ବର 1334। ଯେଉଁ ମକାନ ନମ୍ବରଟି ଏଲ୍ଏସ୍ ରାୱତ, ଯିଏ ଲକ୍ଷ୍ମଣ ସିଂ ରାୱତ ରହିଛନ୍ତି ବିପିନ ରାୱତଙ୍କ ବାପା, ସିଏ କିଣିଥିଲେ ଏହି ଘରଟିକୁ। ତେବେ ଏହି ଘରେ କିଏ ବର୍ତ୍ତମାନ ରହୁଛି ଏବଂ ବିପିନ ରାୱତ କେବେ ଏ ଘର ଛାଡ଼ିଥିଲେ, ସେ ନେଇ ଅଧିକ ଆଲୋଚନା କରିବା, ଅଧିକ ସୂଚନା ପାଇବା ଏବଂ ଘର ଭିତରେ କିଏ ରହୁଛନ୍ତି ସେ ସବୁ ଜାଣିବା, ଘର ଭିତରକୁ ଯିବା ଏବଂ ଘରେ କିଏ ରହୁଛନ୍ତି ତାପରେ ନଜର ପକାଇବା। ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ବିପିନ ରାୱତଙ୍କ ବାପା କିଣିଥିବା ପୈତୃକ ଘରେ ଅଛୁ, ଯେଉଁଟାକି ଉତ୍ତରପ୍ରଦେଶ ନୋଇଡାରେ, ଯେଉଁଠି ତାଙ୍କ ପିଲା କ୍ରିତିକା ଆଉ ତାରିଣୀ ପାଠ ପଢ଼ିଛନ୍ତି। ତେବେ କିଭଳି ଥିଲା ସେମାନଙ୍କର ପାରିବାରିକ ରିଲେସନ୍ସିପ୍ ଏବଂ କେତେ ଟାଇମ୍ ସେ ଏଠି କଟେଇଥିଲେ, ସେ ନେଇ ଅଧିକ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଆମ ସହିତ କର୍ଣ୍ଣେଲ ଡକ୍ଟର ଜେପି ସିଂ ଅଛନ୍ତି, ସିଧାସଳଖ ତାଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିବା, ଯିଏକି ରିଟାୟର୍ଡ ଆର୍ମି ଅଫିସର। ସବୁସେ ପହିଲେ ମୁଁ ଜେନେରାଲ ବିପିନ ରାୱତ ଜୀକୁ ଔର ଉନକି ପତ୍ନୀ ସ୍ୱର୍ଗୀୟ ମଧୁଲିକା ରାୱତ ଜୀକୁ ଔର ଉନକେ ସାଥ ଯୋ ବାକି 11 କୋଲିଗ୍ସ ଶହୀଦ ହୋଏ ହେଁ ହେପ୍ଟର କ୍ରାଶ ମେଁ, ଉନକୋ ହାର୍ଦିକ ନମନ କରତା ହୁଁ ଔର ଶ୍ରଦ୍ଧାଞ୍ଜଲି ଅର୍ପିତ କରତା ହୁଁ। ଜେନେରାଲ ବିପିନ ରାୱତ ଏକ ଭେରି ଅପରାଇଟ ଅନେଷ୍ଟ ଔର ଏକ ଷ୍ଟ୍ରେଟ ବୋଲନେ ବାଲେ, ଟୁ ଦ ପଏଣ୍ଟ ଷ୍ଟ୍ରେଟ ବୋଲନେ ବାଲେ ଏସେ ସାହସୀ ଏକ ଭାରତୀୟ ସେନା କେ ଅଫସର ଥେ। ଇଏ ସ୍ପେଶଲି ଯୋ ଫୌଜ କେ ଦୌରାନ ମେଁ ଜବ ସର୍ଭିସ ମେଁ ମେଁ ଥା ୟେ ଧାରଣା ଥି। ମେଁ 2008 ମେଁ ରିଟାୟର ହୁଆ, ଉସକେ ବାଦ ବି ମେରା କଭି କଭି ଇଣ୍ଟରାକ୍ସନ ଉନସେ ହୋ ଜାତା ଥା, କ୍ୟୁଁକି ଉନକେ ମାମା ଜୀ କର୍ଣ୍ଣେଲ ଏସ୍ପିଏସ୍ ପରମାର ଯୋ ନୋଏଡା ମେଁ ରହତେ ହେଁ, ଓ ହମାରେ ଘନିଷ୍ଠ ମିତ୍ର ହୋନେ କେ ନାତେ ଔର ମେରି ରେଜିମେଣ୍ଟ କେ ହୋନେ କେ ନାତେ ଉନକେ ଥ୍ରୁ ଉନସେ କଭି ସୋଶଲ ଗ୍ୟାଦରିଂ ମେଁ ମୁଲାକାତ ହୋ ଜାତି। ଜବ ଜେନେରାଲ ବିପିନ ରାୱତ ଜୀ ଉନ୍ହୋନେ ସ୍ଥଲ ସେନା ଅଧ୍ୟକ୍ଷ କା ପଦଭାର ସମ୍ଭାଲା ଥା, ତବ ମ୍ୟାଡମ ମିସେଜ ମଧୁଲିକା ରାୱତ ଜୀ ଔର ଅପନୀ ଉନକେ ଦୋନୋ ବେଟିଆଁ ୟହିଁ ପର ରହତି ଥି। ଔର ଜେନେରାଲ ବିପିନ ରାୱତ ଔର ଉନକା ପରିବାର ଜେନେରାଲ ଲକ୍ଷ୍ମଣ ସିଂ ରାୱତ ଔର ଉନକି ମଦର ମିସେସ ରାୱତ ଉନକେ ସାଥ ହି ଇସ ଘର ମେଁ ଓ ପିଛଲେ 25 ସାଲ ସେ ୟହିଁ ପର ରହତେ ଥେ। ଲେକିନ ଜେନେରାଲ ରାୱତ ତ ସର୍ଭିସ ମେଁ ଥେ, ଯହାଁ ପର ଭି ଉନକା ଟ୍ରାନ୍ସଫର ହୋତା ଥା ପର ଉନକୋ ୱହାଁ ପର ସରକାରୀ ଆବାସ ମିଲତା ଥା। ଲେକିନ ମଧୁଲିକା ରାୱତ ଜୀ ନେ ଆପଣେ ଦୋନୋ ବେଟିଓଙ୍କୁ ୟହିଁ ପର ଯୋ ହେ ରହ କରକେ ଉନ୍ହୋନେ ଉନକୋ ଶିକ୍ଷା ଦି ଔର ଉନ୍ହୋନେ ୟହିଁ ସେ ଯୋ ହେ ଦୋନୋ ବେଟିଓ ନେ ଗ୍ରେଜୁଏସନ ବଗେରା କିୟା। ୟେ କହ ସକତେ ହୈଁ କି ଉନକା ଅଫିସିଆଲ ଆଡ୍ରେସ ୟେ ଥା। ହାଁ, ସର୍ଭିସ କେ ଦୌରାନ ମେଁ ଜବ ଜେନେରାଲ ସାହବ ସର୍ଭିସ ମେଁ ଥେ, ତୋ ଜେନେରାଲ ସାହବ କା ୟେ ଅଫିସିଆଲ ଆଡ୍ରେସ ୟେ ହି ଥା, ଯହାଁ ସେ ମେଁ ଅଭି ବାତ କର ରହା ହୁଁ। ଜବ ଅଚାନକ ଇସ ବାତ କୋ ସୁନା ଥା ତୋ ଏକଦମ ଅଚାନକ ସେ ନା ଦିଲ ମେଁ ଧକ୍କା ଲଗତା ହୈ, ଜେସେ ଏକ ଦୁଃଖ ହୋତା ହୈ, ଏକଦମ ସେ ଇସ ତରିକେ କା ଦୁଃଖ ହୁଆ ଥା ଔର ଏକଦମ ୟକିନ ହି ନହିଁ ଆ ରହା ଥା କି ଏସେ ହୋ ସକତା ହୈ। उन्हीं की बात कर रही हूँ मैं, उन्हीं के साथ में हम काफ़ी ऐसे मिलते थे, पार्टियों में मिलते थे और वैसे भी हमारी पहचान थी, जैसे उनके मामा जी हैं उनके साथ में
बातें होती रहती थी। उनकी बेटी भी अभी हमारे घर आई थी, यहाँ पे माँ बेटी दोनों आई थी, यहाँ पे चाय पानी पी थी, यहीं पे आके बैठी थी दोनों। तो बहुत ही अच्छी नेक लेडी थी, बहुत समझदार, मैच्योर, बहुत अच्छी, मतलब जो कहते हैं अलग से उनकी वो थी। सेक्टर 37 रे बिपिन रावत रहुथला बेले ए शहीद स्मारक को आसीथिले दुई थर मुख्य अतिथि हई। 2019 रे जेतेबेले से शहीद स्मारक को आसीथिले सेतेबेले तांकर शेष उक्ति थिला नोयडा पाई जे नोयडा को मु बहुत भल पाए। काहे कि ना एठी तांकर जो दीदी कहबे जो युवावस्था से युवावस्था एठी काटिछंती, तांकर दुई झियो नोयडा रे पाठ पढ़छंती, तेणु ये स्मारक प्रति तांकर कौटना कौठी भल पाइबा देखिवाक मिलिथिला। एवं जो अफिसर माने थिले, जो नोएडार शहीद माने थिले, तांको परिवार मध्ये भाबीथिले जे निश्चित भाबे आर्मी चीफ जेतेबेले से रहिछंती नोएडा प्रति तांको निश्चित भाबे आगाम दिन रे अवदान रहिबो, तबे से सबु कथा वर्तमान कथा रे ही रहिगला। कर्नल डॉक्टर जेपी सिंह कहंती देश जणे राष्ट्र नायकंकु हराइछि जे लगातार भाबे भारतर सेना को अत्याधुनिक करबाक इच्छा करूथिले, आत्मनिर्भरशील भारत को आगुकु नेउथिले रावत। मेक इन इंडिया को सेना बाहिन रे लागू करथिले विपिन। 2008 रे मु अवसर नहीं, किंतु 1994 रु सीडीएस को जानिथिले। तांको मामू मोर अति घनिष्ठ थिबारु अनेक समय रे तांको सहित देखा हुए। से बहु साहसी सीधा कहुथिबा व्यक्ति थिले, भारतर अढ़ई जण शत्रु बोली कहुथिले सीडीएस। दुई पड़ोसी राष्ट्र एवं अन्य जने आम देश भीतर शत्रु, से नो मिस्टेक रे विश्वास करुथिले बोली कहिछंती जेपी सिंह। भूल काम को से जमारु प्रश्रय देउनथिले, अन्य पटे जहाँ को दंडित करुथिले तंक परिवार रा चिंता मध्य करुथिले। दिल्ली रु बाहरी आम वर्तमान हरिद्वार में पहुंची। सीडीएस बिपिन रावत को जन्मित गाँव को आम यात्रा, तेब कि समय पर आम सीडीएस बिपिन रावत से जन्मित गाँव पावड़ी गढ़वाल में पहुंचबू। सेठे किभली थिला तांको पिला दिन एवं किए किए वर्तमान से आम आपको देखाइबू। शिखर जन्म हुई देशर सेना विभाग शिखर में पहुंची पहाड़र पुओ सीडीएस बिपिन रावत। नुआदिल्लीरु राति 4:00 बाहरी प्राय 400 किलोमीटर परे टीम एयरगस पहुंची बीरमोली खाल रे। बाटरे पड़ा मिरट, हरिद्वार, कोडद्वार, दुगड़ा, हाथनूर, खुदिला, बीरमोली। दिल्ली यात्रा करी आम बर्तमान बिपिन रावत गाँ को जाऊँ, तेरे बाटर किसी पदचारी अच्छा ग्रामवासी अच्छा से पचारि बुझा जे गाँ टी बर्तमान कौटी, कहीं कन्फ्यूजन हो गाँ को जीवाई बहुत घंच रास्ता रही, बहुत दीदी कहे पूरा आप सैट्र भिजुआल देखुए बहुत गेहरा रही सैट्र रास्ता खालुआ रही। भैया ये गाँव का नाम क्या है और कितना दूर पे है बिपिन रावत जी का घर? हमारे गाँव का नाम जवाड़ है और यहाँ से लगभग 1.5-2 किलोमीटर दूर है घर, वो हमारे गांव के हैं लेकिन गांव से में। बीरमोली खालरु आरंभ करिथिलु बिपिन रावत कर पैतृक गाँ सेण पाई पाद चला यात्रा। बिपिन साहब थे, उनका घर यहाँ से थोड़ी सी दूर मतलब लगभग 1.5 किलोमीटर के अंतराल में है। उनका गांव का नाम ग्राम सैण है और 8 तारीख को जब हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था, बस उसी दिन से मतलब लोगों को ये मतलब उम्मीद नहीं रही थी कि जब इतनी दुर्घटना घट गई तो उनका जीवित रहना असंभव लग रहा था। लेकिन 9 तारीख को जब वो डिक्लेयर हो गया तो उसके बाद 9 तारीख को हमने यहाँ पे बीरमोली खाल में यहीं पे आगे थोड़ा सामने एक शोक सभा रखी थी, जिसमें हमारे क्षेत्रीय एम केशवर की विधायिका श्रीमती ऋतु खंडूड़ी और हमारे कोरद्वार से कांग्रेस के पूर्व विधायक श्री शैलेंद्र सिंह रावत जी और हमारे ब्लॉक प्रमुख द्वारी खाल से श्री महेंद्र सिंह राणा जी
आदि क्षेत्रीय काफ़ी जनसंख्या यहाँ पे उनके शोक सभा में सम्मिलित हुए थे। अब तो लगभग 50% कम हो गए घर में, केवल गांव में बूढ़े बूढ़े ही जीवन यापन कर रहे हैं, बाकी जो जवान लड़के हैं चाहे वो बेरोजगार हैं कहीं भी है लेकिन बाहर हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई भी सुख सुविधा हम लोगों के लिए नहीं है। सड़क, स्वास्थ्य, शिक्षा सभी चीज़ों से लगभग वंचित हैं। हमारे यहाँ एक भैरवगढ़ी पंपिंग योजना से पानी के नल लगे हुए, नल खाली खड़े हो रखे हैं लेकिन उनमें कुछ कोई पानी नहीं है। और ये जो योजना थी लगभग आज से 24 साल पहले की बनी हुई थी, तब से अभी तक नहीं है। इधर जो बिपिन रावत जी का जब ये जनरल बने थे 2018 में, उसके ठीक तीसरे दिन उनके गांव के लिए सर्वे हो गई थी रोड की पीडब्ल्यूडी के द्वारा, लेकिन दुख की बात यह है कि आज तक भी और रोड क्या उस कच्चे रास्ते पे पैदल चलना भी मुश्किल हो रखा है। झाड़ी झंगार चारों तरफ हो गया, रीछ भालुओं और बाघ की बड़ी डर हमेशा लगी रहती है। अभी उनके चाचा जी से आप पता कर लेंगे, उनके चाचा जी हमेशा डर के मारे अपने कुत्तों के साथ में, जो पाले हुए कुत्ते उनके सहारे वहाँ पे जीवन यापन कर रहे हैं। राति 4 नूआदिल्लीरु बाहरिकि बर्तमान दिन जदि कहिबे 12 आमे बर्तमान सेण गाँवें पहुँचीचु। बिरमुली खालु बर्तमान आमे पादरे जीवु। आपण देखुं एठाकर जो महिला मान रही सेमाने किभळी भावे जो घास रही निज मुंड नेकि आसछन्ति, तबे एइटु बिपिन रावत घर केते दूर तांको पचारि बुझिबा। माजी यहाँ से बिपिन रावत जी का घर कितने दूर पे है? थोड़ी दूर है, ज्यादा दूर नहीं है। तो उनके घर देखे हैं आप? हाँ देखे हैं, देख रहा है। बचपन में कभी मुलाकात हुआ था, कभी देखे थे? पिछले साल जब इधर आए ना उस समय हुआ मुलाकात। मन में कुछ दुख ही हो रहा है उनका? हाँ, दुख तो बहुत ज्यादा हो रहा है। हमारा गांव का था, गांव तो हमारे एक है ग्राम सभा है ना, तो हम वहाँ से घर महसूस करते हैं। हाँ घर महसूस करते हैं। क्या लेके जा रहे हैं आप? हम घास, गाय के लिए घास, गाई पई घास नहीं सेमान जाउछन्ती। तांको पछु को आउर जने मध्य आउरी वयस्क वृद्धा रहिछन्ती, तेबे एही रास्ता रे वर्तमान आमे सीधा जीवु जो सेण गाँ रही किभली रही से गाँवर अवस्था, कहीं बर्तमान देखुवे सीडीएस हेलापर निज जो पैतृक गाँ रही से पैतृक गाँव को एबे पर्यंत रास्ता ना, जहाँ आम पाखे खबर रही सूचना रही जो चाचा रही तांकर जो चाचा रही सी ही केवल वर्तमान ये गाँव में बसवास कर गाँव में रोचे, गाँव रेते लोक संख्या बची जाइंट कहीं जहाँ जो बिरमुली खाल जनसाधारण रही कहवा कथा जे गाँव में बेसी लोक नहांती, तेरे गाँव रु लोक मैंने कहीं छाड़गले कहीं शिक्षार समस्या रही, स्वास्थ्य समस्या रही, पानीर समस्या रही, जलवायुर समस्या रही, पूरा संपूर्ण एरिया टी आप कहे पहाड़ पर्वत घेरा रही, तेरे ये समस्त कथा को आम गोटे पर गोटे आलोचना करवा देखा गाँवर दृश्य। आसतु जी बिपिन रावत पैतृक गाँ से कांडखाला पंचायत रे एही गाँव में रही मात्र 4-5 परिवार। विपिन का घर पाखे आउ घर नहीं, विभिन्न समय गाँ छाड़ी पलाई जाइछंती लोके। शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार भली अनेक असुविधा रही गाँ को फेरिबा कथा किंतु केही भावु नथिला बेले समस्तंकु गाँ को फेराई आनिबार योजना रखिथिले विपिन। एबे भी तांको गाँ को रास्ता जोड़ी होइनाही, हेले काहाकु केबे बाध्य किंबा चाप पकाई नहांती विपिन। अनेक थर प्लान होइ भी काम हो पारी, सी अवसर पर गाँव को रास्ता, हॉस्पिटल, स्कूल व्यवस्था करने सहित रोजगार पाई मध्य व्यवस्था करे योजना करते। दीर्घ 7 यात्रा परे आमे आसी पहुँचीचु वर्तमान से प्रतीक्षित जो बिपिन रावत पैतृक गाँ सेण। सेण से वर्तमान देखिए वर्तमान गाँ भा 2-4 परिवार रही, बाकी सब परिवार गोटे जी कहे कालर अंतरे सेमाने समस्ते सिफ्टेड हो जाती विभिन्न राज्य विभिन्न प्रदेश को। तेरे पैतृक गाँव में आप चित्र बर्तमान देखापी चाहिए सीधा साल कैमेरा पर्सन को आते रास्त आसुली से मध्य चित्र देखते जिते आम आसुलु निश्चित भाव बहुत कठिन रास्ता दे आम आसीचु प्राय जी कहे गाड़ी 7 जर्नी और आम जो पहुँचीलु बिरमुली खाल जो रही बिपिन रावत पैतृक गाँ सेन को आसवापी कांडाखाल पंचायत जो रही से पंचायत एक पहाड़िया रास्ता दे आसलु और परिवार एकमात्र सदस्य कहले जो चाचा रही सी आमको हेल्प करते भरत सिंह रावत और सीधा सड़क सी आमको
नेकी आसतिले तांको सांगरे बर्तमान आम सीधा सड़क तांको अगणारे पहुँचीचु आप अगणार पूरा चित्र देखुथे जो रही जो जेभली आमर अगणा थाए से भाई एक छोट अगणाटे रही कि लोक कहले मात्र सीए आउ केवल पत्नी एवं विपिन राउत देहांत पर पूरा परिवार रे शोकर माहौल छाई जाइछि समस्त मनरे दुख रही आप देखिपे से बर्तमान एकुटिया ही बसिंट एवं तांकर साथी कहले केवल धर्मपत्नी एवं गोटे पालित जी कह जो रही पोषा कुकुर पूरा घर दृश्य आम देखा जाणी पूरा जो अगणार चित्र रही आप देखिपे ये हूँ से ही जगह जोटी विपिन रावतर पिलादिन रही विपिन रावत बापा ये जन्मग्रहण करते पूरा परिवार जेजे बापा पैतृक घर यही घर को आशा थी स्वप्न थिला जे कौटना कौटी ये घर को सी आउ थे बिल्डअप करेंगे रिकनस्ट्रक्शन करेंगे ये भली अनेक स्वप्न आशा थिला सी सब स्वप्न स्वप्न ही रहीगला तेरे किभली तांकर परिवार एठी रहुचंती तांकर किभली भावे चलनी रही सी सी अधिक नहीं आम आलोचना करवा घर भितर बुली देखा कौन कौन स्मृति विपिन नावत एठी रही घर कहले गाँव में केवल चाचा रहुचंती अन्य माने निज निजर चाकरी अनुसार विभिन्न स्थान में रहुछंती विपिन रावत गाँ को आसिले जो कोठरी रे रात्रि जापन करुथुले ये हेउछि सही रूम घर बाहर परे आमे बर्तमान घर भितर को आसचु घर भितर कहिले मात्र दुईटी जदि कहिबे भितर घरे रहिछि एवं गोटिए घर जोटी की विपिन रावत को स्मृति रहिछि कैमरा पर्सन आदित्य को कहिबी से भितर दृश्य देखेबे बर्तमान देखि परथबे ई रूम रे मात्र दुईटी बेड रहिछि जेतेबेले विपिन रावत आर्मी चीफ हे नथिले ता पूर्व जिते से आसती आर्मी चीफ है समय अभाव से आसी पार ना ये से बेड थिला जो बेड रे से रात्रि जापन करते धर्मपत्नी आसुले पिला आसुले ये से ही रूम ये से ही रूम जे रूम रे स्मृति थिला देखिए ये जो चित्र रही से चित्र देखापी चाहिए जो चाचा रही चित्र रही जी घर कह मात्र दुईट घर रही जो विपिन रावत आसुले यही घर ही से रात्रि जापन करते तेज निश्चित भाव से चाहिए जदि इच्छा था हुए तो ये विराट बड़ बिल्डिंग तैयारी किंतु तांकर प्लान थिला जे रिटायरमेंट परे मु से गाँ को फेरबी जो गाँव में मो बापा जन्म होते जो गाँव में मो पूर्वज मैंने थिले से गाँ को फेरबी से गाँव रु जो मैंने पलि जाइछंती कहार स्वास्थ्य समस्या रही किए मेडिकल भल फैसिलिटी पलि जा तो कहार पिला छुआ मैंने बाहर पढ़ी से हुए तो से पलि जा समस्त को मो मातृभूमि को फेरे आनी से गाँव को फेरे आनी ये गाँव में स्कूल करी गाँव हॉस्पिटल करी ये गाँव में जो जो व्यवस्था नहीं जो जो व्यवस्था नहीं लोक मैंने बाहर को पलि जाऊँगी एटी रोजगार अभाव रही से सब व्यवस्था मो रिटायरमेंट प्लान ही थिला एभली चिंता करुले कि सब चिंता केवल स्मृति में ही रहीगला किसी दिन पूर्व दीदी कहे 2019 से आसी गए आश्वासना देते मुझे फेरबी ये गाँव को पुणी पुनर्गठन करी कि निश्चित भाव बेडरूम कहतु गाँ कहतुर चाचा कहतु पूरा जो उत्तराखंड परिसर रही डेराडून आरंभ कर उत्तर प्रदेश नोएडा कहतु बा ये पैतृक गाँ सेण कहतु समस्ते आज विपिन रावत को झुरछन्ति वो पहले जनरल बनने के बाद तो यहाँ रुके नहीं हैं उससे पहले यहाँ इस कमरे में रुकते थे और जो जैसा खाना हम खाते थे नॉर्मल खाना वैसे खाना वो भी पसंद करते थे उनको बदरी गाय का घी बहुत पसंद था हमारे यहाँ जो बदरी गाय होती है पहाड़ों में उसका घी काफ़ी पौष्टिक होता है उसी को ज़्यादा पसंद करते थे और साल भर में कितने बार आते थे क्या क्या कुछ कभी कुछ कभी कुछ चीज ऐसे हो जो आप उनके लिए भेजते थे प्यार से वो वहाँ से कुछ मांगते थे अरसा हमारे यहाँ एक अरसा बनता है चावल का और गुड़ का अच्छा। चावल को भिगा के पीस के और गुड़ को बॉईल करके उसके साथ मिक्स करके वो बनता है उसको पसंद करते थे पीठा बोलते हैं हमारे साइड उसको अरसा पीठा छोटा बनता है ना हाँ छोटा बनता है खाया मैंने और हमारे यहाँ बड़ा बनता है कितना मिस कर रहे हैं वो जाने के बाद कितना मिस कर रहे हैं हम तो बहुत मिस कर रहे हैं हमें तो बहुत दुख है उसका जाने का पूरे क्षेत्र में दुखी हैं लोग
हाँ, उनका फ्यूचर प्लानिंग गांव में मकान बनाने का था, यहाँ पर उनका स्टे होम बनाना था, जो कुछ दिन यहाँ बिताएं और कुछ दिन अपने कहीं भी बिता सकते थे, जहाँ मकान उनका देहरादून में बन रहा था और फिर यहाँ भी बन रहा था। जगह देख के गए थे, यहाँ पर मकान बनाऊंगा मैं और यहाँ भी रहूँगा, वहाँ भी, मतलब है कि आता जाता रहूँगा यहाँ। अच्छा। और यहाँ के लोगों का पलायन पर ब्रेक लगाने की कोशिश करूँगा। अच्छा। किस तरह से इनका जीवन स्तर सुधरे और कैसे यहाँ से लोग पलायन कम करें। तो पलायन क्यों किए हैं इतने लोग? पलायन इसलिए किए हैं कि यहाँ ना तो हॉस्पिटल की सुविधा है, ना यहाँ पढ़ाई स्कूलों की सुविधा है, और ना यहाँ रोजगार की कोई सुविधा है, और ना यहाँ सड़क की सुविधा है। वो भी तो सब बोल रहे थे कि मैं यहाँ पे हॉस्पिटल के लिए कोशिश करूँगा, लेटर लिखूंगा, रास्ता बनाऊंगा, सड़क के लिए, हॉस्पिटल के लिए और स्कूल के लिए उनका पूरा प्लानिंग था कि यहाँ बनाएंगे। देश के लिए बहुत बड़ा नुकसान है ये, बहुत क्षति हुई है देश की। ये बहुत ही ऑनेस्ट आदमी थे, इनके पिताजी बहुत ऑनेस्ट थे, और एक ही बार आया वो जनरल बनने के बाद। अच्छा। और एक लड़की की शादी भी तब मैं वहाँ गया था। अच्छा, काफी वीडियो होगा जो आए होंगे। हाँ, तो न तो आने नहीं दिया ना किसी को यहाँ जनरल बनने के बाद, किसी को मतलब लोकल आदमी को विशेष रिस्ट्रिक्टेड था। अच्छा, पूरा आर्मी के प्रोटोकॉल पूरा प्रोटोकॉल था, फिर भी लोग आए हैं। हाँ, लोग तो आ ही जाते, फिर लोग सड़कों में खड़े रहे। हम यहीं पैदा हुए हैं, हमें यहीं से लगा हुआ है, इस डैम में रुके हुए हैं। सुकून मिलता है आपको? हाँ, सुकून मिलता है। तांको चाचा भरत सिंह रावत कहती सीडीएस बिपिन रावत जनरल हेला परे समय अभाव रु केबे गाँव में रही नहांती। डेराडून रे पढ़ा दिनठू सेना विभाग चाकरी पर्यंत सबुबले आसुथिले। मोर बद्री गाई अच्छी, तार क्षीर आउ घी खाइबा को से भारी भल पाउथिले। जेतेबेले आसुथिले आम सहित साधारण खाद्य खाउथिले, आरिसा पिठा को भारी भल पाउथिले। ओडिसार आरिसा छोट, आमर टिके बड़ आरिसा हुए। दिल्ली को मध्य एही पिठा जाए, लोकों को गाँव में बांधि रखिबार योजना करिथिले। आज ताहा स्वप्न हो रहीगला। देश पाई बड़ क्षति, दुर्नीति को प्रश्रय देउनथिले, निज देहरे गुड़ी लगी के कहती। नागालैंड रे थरे तांको हेलिकॉप्टर क्रैश होइतिला, एथर मध्य लागुथिला से फेरी आसिबे। आम पाई आसिला बेले पेड़ा, अखरुट, काजू, सेव घर को नहीं आसुथिले। तांको नारे एबे गाँव में कम्युनिटी हॉल हेबाकु जाउछि। पर्वत शिखर जन्म नहीं देशर सामरिक विभाग शिखर में पहुंचे सीडीएस बिपिन रावत, हेले गाँव में रहीगला अनेक अधूरा स्वप्न। आशा रखिबु देश में यही अनेक सीडीएस बिपिन रावत जन्म ने। उत्तराखंड कैमरा पर्सन आदित्य सहित गगन। किसी के काजल से किया जो वादा था वो निभाऊंगा, मैं एक दिन आऊंगा।